खबर सहरसा से देखिए, लगातार हो रही बारिश के कारण हुई बाढ़ से लोग, वहां के स्थानीय लोग काफी परेशान नजर आ रहे हैं। घरों में पानी घुस गया है। ऐसे में बता दें कि सहरसा जिले के तटबंध के अंदर बाढ़ ने तबाही मचा दी है। सहरसा जिले के नौहट्टा प्रखंड क्षेत्र के हाटी, केदली, रामपुर समेत दर्जनों इलाकों में पानी में डूब गया है और लोगों के घरों के अंदर तक पानी आ गया है, जिससे जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो चुकी है। गांव के लोगों का घर के बाहर निकलना भी मुश्किल हो गया है और बाढ़ पीड़ितों को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कई परिवार नाव का सहारा लेकर सुरक्षित स्थानों पर की ओर पलायन कर रहे हैं। बाढ़ के कारण गांव की सड़कें पानी से लबालब हैं। फसलों को भारी नुकसान हुआ है। खासकर वृद्ध, बच्चे और महिलाओं की स्थिति और भी दयनीय है और पानी में घिरे इलाके से बचाव के लिए नाव का इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन संसाधन सीमित है। जरूरतमंदों तक सहायता पहुंचाना एक बड़ी चुनौती बन गई है। बाढ़ पीड़ित परिवारों को भोजन, साफ पानी और स्वास्थ्य सुविधा की कड़ी जरूरत है। साथ ही तटबंधों की मजबूत सुरक्षा के लिए तत्काल कदम उठाने की मांग भी जोर पकड़ रही है। क्या बजे रात में कखनी 1 बजे 9 बजे रात में 9 बजे रात में पानी आई जब बांध टूटे छै त हमरा कतऽ भागबै, कतऽ की करबै? हां कोन बांध छै ई? कोन बांध छै ई? बांध छै की कहै छै 74 इंटू 74 छियै, 74 इंटू छियै। नहियो पढ़ल छियै ना, पढ़लो लिखल के मुर्ख बना देबै हम। की स्थिति छै? बहुत खतरा खराब छै। त गरी जब बांध टूटे छै न सब कुछ के कोई अथी करे वाला छै, कोई अथी करे वाला। हां ई सरकार रह के की है? कुछ है जब किलो क्या करेगा? मोटी सामने ज्यादा दुनिया में अथी करे वाला माटो न धरक के जब रात 10 बजे रात से